देखिए, हमारे यहाँ फेज 3 थाने में एक मैरियान बायोटेक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है जो ड्रग्स बनाती है, दवाएं। तो इनका ड्रग्स पहले दिसंबर में लिया गया था, जिससे जांच की गई कि ये जो कंपनी ड्रग बनाती है वो जो मानक है उसके अनुसार नहीं बनाती है। ये एडल्टरेटेड ड्रग है और स्प्यूरियस है। तो इस जांच के बाद कल नॉर्थ जोन के आशीष कोंडल हैं, जो ड्रग इंस्पेक्टर हैं, उन्होंने एक लिखित तहरीर दी थी और उस पर फिर एक मुकदमा पंजीकृत किया गया था और वो 5 लोगों के खिलाफ लिखा गया। इन 5 लोगों में से आज 3 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है।